जय हिंद दोस्तों। आज जो आर्टिकल को हम कंप्लीट करने वाले हैं वो होता है कि शेयर्ड लाफ्टर, मतलब कि हमें साथ मिलकर हंसना है। उसके बारे में पूरा आर्टिकल आया है। अब साथ मिलकर हंसने में क्या होता है ना, कुछ हमारे बॉडी में हार्मोन्स होते हैं वो कि रिलीज़ होते हैं, ठीक है ना। और हमारी जो ब्रेन है वहाँ पे किस तरह की केमिकल रिएक्शन होते हैं वो भी हम देखेंगे। और हमारा सोशल बॉन्ड जो होता है, मतलब कि जो फ्रेंड्स या फैमिली के साथ में हमारा बॉन्डिंग होता है वो कितना स्ट्रॉन्ग हो जाता है या नहीं होता, वो हम पूरा का पूरा इस वाले आर्टिकल के अंदर देखने वाले हैं। पहले हम कंटेक्स्ट देखते हैं कि बैकग्राउंड समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। जब हम रियल लाइफ में किसी के साथ मिलकर हंसते हैं तो ये सच बात है, हमारी जो बॉन्डिंग है उस फ्रेंड के साथ या उस फैमिली के साथ में काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाती है। हमारा ट्रस्ट मिलता है, ट्रस्ट जो है हमारा उसके साथ में वो काफ़ी बिल्ड हो जाता है, क्लोजनेस बढ़ जाती है हमारी। इट मीन्स कि हमारा वहाँ पे सोशल बॉन्ड जो है वो काफ़ी बढ़ जाता है। क्यों बढ़ जाता है? क्योंकि हम साथ मिलकर हंसते हैं। साथ मिलकर हंसते हैं, इसको बोलते हैं शेयर्ड लाफ्टर। बात समझ में आ गई सर? लेकिन आज क्या हो रहा है, आज के टाइम में हम सोलो ही, मतलब अकेले रूम में बैठे बैठे स्क्रॉलिंग कर रहे हैं, रील चला रहे हैं, शॉर्ट चला रहे हैं, मतलब कि फ़नी रील्स देख रहे हैं, मीम्स देख रहे हैं, वीडियोस देख रहे हैं। रिजल्ट क्या होता है इसका अकेले देखने से? कि हम हंसते तो हैं लेकिन हमारी बॉडी में कोई भी जो केमिकल वगैरह होता है ना, जो हॉर्मोन्स वगैरह है वो रिलीज़ नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि ये शेयर मोमेंट नहीं होता है, किसी के साथ नहीं है। अगर अकेले हंस रहे हैं तो हमें एंटरटेनमेंट तो फील होगा, लेकिन बॉडी में किसी भी तरह की कोई भी केमिकल रिएक्शन नहीं होगी, ठीक है ना, जिससे हमारा मूड वगैरह अच्छा हो एक लॉन्ग टर्म के लिए। बॉटम लाइन क्या होगा? अकेला जो हंसने है वो एंटरटेनमेंट तो देता है, लेकिन साथ मिलके हंसने में बायोलॉजिकल हमारी बॉन्डिंग बढ़ती है, मतलब कि उस दोस्त के साथ हमारी बॉन्डिंग, ट्रस्ट, क्लोजनेस सब कुछ बढ़ जाता है। बिल्कुल बात सही। और प्लस हमारे जो हार्मोन्स है वो भी काफ़ी रिलीज़ होते हैं जब हम साथ मिलके हंसते हैं। बात समझ में आ गया? हम हार्मोन्स देखते हैं कि कौन कौन से हार्मोन्स होते हैं अगर हम साथ मिलके दोस्तों के साथ हंसते हैं वगैरह है, तब ऐसे कौन कौन से हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं। पहला होता है, उसको कहते हैं ऑक्सीटोसिन। ये इसको क्या कहते हैं? बॉन्डिंग हार्मोन। मतलब कि अगर मैं किसी फ्रेंड के साथ कोई फ़नी मूवी देख रहा हूँ, ठीक है ना, तो ये ऑक्सीटोसिन रिलीज़ होता है। और ये मेरे को बताता है कि ये ऑक्सीटोसिन रिलीज़ क्या मुझे एक तरह का सिग्नल भेजेगा कि यार ये जो बंदा बैठा है ना, ये जो मेरा फ्रेंड बैठा है ना, ये मेरा खुद का है यार। एक अपनापन सा फील होता है इस वाले हार्मोन के रिलीज होने से। हम देखते हैं इसके बारे में। जब हम किसी फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ या लव्ड वन के साथ, मतलब जिसे हम प्यार करते हैं, उसके साथ साथ हंसते हैं तो ये ऑक्सीटोसिन, ये हार्मोन्स हमारी बॉडी में रिलीज़ होता है, ठीक है। ये हार्मोन क्या करता है? ये ट्रस्ट बनाता है, हमें कंफर्ट देता है, कि हमें ऐसा लगता है कि यार कि ये जो दोस्त है इससे हमें खतरा नहीं है, ये हमारा कंफर्ट वाला पर्सन है। और हमारा इमोशनल वेलबींग को भी इम्प्रूव करता है, मतलब हमारे इमोशनल क्वेश्चन को भी ये बढ़ा देता है। और हॉस्पिटल की क्या स्टडी है कि बच्चे अगर क्लाउन के साथ हंसते हैं, वो जो आता है ना जोकर वगैरह, अगर वो किसी पार्टी में आता है और बच्चे उसका देख के हंसते हैं, तो बच्चों में ऑक्सीटोसिन बढ़ता है, उनकी एंजाइटी लेवल, उनको जो परेशानी रहती है वो कम हो जाती है, उनका मूड अच्छा हो जाता है, और उनकी रिकवरी जो स्पीड है वो काफ़ी बेटर हो जाती है। चाहे वो इमोशनली वेलबींग हेल्थ की हो, चाहे वो फिजिकल हेल्थ हो, कुछ भी हो, तो उनकी रिकवरी काफ़ी बेटर होगी अगर ऑक्सीटोसिन बढ़ता है। मतलब कि हम साथ मिलकर हंसेंगे तो ऑक्सीटोसिन बढ़ेगा, उससे हमारी जो रिकवरी होगी वो बेटर हो जाएगी, चाहे वो इमोशनल वेलबींग हो या फिर फिजिकल वेलबींग हो। शॉर्टकट देखें इसका, तो ऑक्सीटोसिन क्या कहता है कि ये बंदा अपना है, ऐसी फीलिंग आती है अपन को इससे, क्योंकि हमारा कंफर्ट बढ़ रहा है, हमारा ट्रस्ट लेवल बढ़ रहा है। एक दूसरा हार्मोन होता है, उसको बोलते हैं एड्रेनलिन। इसको बोलते हैं फास्ट स्ट्रेस हार्मोन। ये एक तरह का स्ट्रेस हार्मोन है, मतलब कि हमें परेशान कर देता है ये हार्मोन जब भी रिलीज़ होता है। और ये बहुत ही, आई एम सॉरी, ये बहुत जल्दी रिलीज़ होता है, ठीक है। क्या होता है, हम थोड़ा पढ़ते हैं इसके बारे में। कि जब टेंशन होती है हमें, ठीक है ना, अचानक से टेंशन हो गई, कैसे भाई? अभी न्यूज़ है कि हमारा रिजल्ट आ गया, तो टेंशन हो जाएगी ना अचानक से ही, तो ये एड्रेनलिन हमारे बॉडी में फटाफट से रिलीज़ होने लग जाएगा। या फिर हम स्ट्रेंजर के बीच में चले गए भाई, अचानक से कोई भीड़ है और हमें कहा कि हमें स्टेडियम पे खड़ा कर दिया कि अब आप भाषण दो, तो स्ट्रेंजर के सामने भाषण देना वगैरह में तो हमारे हाथ पाँव फूल जाते हैं। हाथ पाँव क्यों फूलते हैं? क्योंकि एड्रेनलिन बढ़ जाता है, ये हार्मोन हमारे शरीर में बनने लग जाता है, तो एड्रेनलिन यहाँ बढ़ता है जब भी टेंशन होती है, अचानक से टेंशन हो जाए या स्ट्रेंजर के बीच में हम खड़े हो जाते हैं। लेकिन जब हम किसी के साथ हँसते हैं, जब शेयर्ड लाफ्टर होता है ना, तो ये एड्रेनलिन फटाफट कम होने लग जाता है, मतलब हमारा जो ये स्ट्रेस है वो अचानक से कम होने लग जाएगा। मेरी बात समझ में आई या नहीं है? एड्रेनल देखा जाए तो एक स्ट्रेस हार्मोन है, ये हमें परेशान कर देता है। लेकिन जब किसी के साथ हंसेंगे तो एड्रेनल कम हो जाता है, मतलब कि हमारी नर्वसनेस जो है वो कम हो जाएगी, हमारी परेशानी कम हो जाएगी, सोशल ऑकवर्डनेस कम हो जाएगा। मतलब हम अचानक से कहते हैं कि यार अरे यार मैं कहाँ आ गया, ये चीज़ें थोड़ी कम हो जाएगी अगर हम, हमारे साथ कोई दोस्त वगैरह और उसके साथ हम हंस रहे वगैरह हो तो। और बॉडी है वो काफ़ी रिलैक्स वगैरह हो जाएगी। मतलब कि अगर हम हंसेंगे तो अपने दोस्तों के साथ में, तो हमारा जो स्ट्रेस है ना वो फटाफट कम हो जाता है, ठीक है।
तो सर अगर ये फास्ट स्ट्रेस हार्मोन है तो कोई स्लो स्ट्रेस हार्मोन भी होता है क्या? हाँ होता है, उसको क्या बोलते हैं? कोर्टिसोल बोलते हैं। समझ में आ गया? पहले हमने क्या पढ़ा? ऑक्सीटोसिन पढ़ा, उसके बाद हमने ऑक्सीटोसिन बढ़ेगा तो बॉडी को मज़ा आता है, एड्रेनलिन बढ़ेगा तो बॉडी परेशान होती है, लेकिन जैसे ही हंसेंगे तो अपने आप एड्रेनलिन कम हो जाता है। ठीक है, और क्या होता है? कोर्टिसोल। कोर्टिसोल क्या होता है? स्लो स्ट्रेस हार्मोन। सर स्लो स्ट्रेस मतलब कि मुझे सुबह से परेशानी हो रही है कि यार मेरे को शाम को खाने में क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। जो बच्चे हॉस्टल में रहते हैं ना वो इस चीज़ को समझ सकते हैं। तो उनको सुबह से परेशानी हो रही है कि उनको टेंशन है कि अरे यार 3 दिन बाद मेरे एग्ज़ाम है, तो मेरी तो प्रिपरेशन हुई नहीं, अब क्या करूँगा मैं? तो ये एक स्लो तरीके से मेरा स्ट्रेस बन रहा है, सही है ना? और वर्कलोड बहुत ज़्यादा है, मेरे को 4 दिन बाद होमवर्क चेक कराना है, पर मेरा होमवर्क तो नहीं है, तो मुझे वर्कलोड है। ये ऐसी टेंशन है जो कि धीरे-धीरे बनती है। एक अचानक से न्यूज़ आई कि आपका रिज़ल्ट आने वाला है, तो ये फटाफट से मेरी बॉडी में कुछ चेंजेस होंगे, उसको बोलेंगे एड्रेनल। और एक मुझे पता है कि 5 दिन बाद मुझे होमवर्क चेक कराना है, पर मुझे कुछ आता ही नहीं है, तो मुझे स्ट्रेस होगा ना, उसको बोलते हैं कोर्टिसोल वाला। ये वाला हार्मोन बनेगा उस समय पे, जब मुझे धीरे-धीरे टेंशन होगी। तो जब धीरे-धीरे टेंशन होगी तब हमारी बॉडी में कोर्टिसोल इंक्रीज़ होगा, और अगर मैं किसी दोस्त के साथ में हँसूँगा ना, तो ये कोर्टिसोल अपने आप कम होता जाता है। बात समझ में आ गई? ऑक्सीटोसिन बढ़ेगा तब बॉडी में ट्रस्ट फैक्टर बढ़ता है, हमें ऐसा लगता है कि हमारा अपना पक्का दोस्त आया है यार। तो ये इस ऑक्सीटोसिन बढ़ता है तो बॉडी को मज़ा आता है। एड्रेनलिन बढ़ता है तो स्ट्रेस होता है, जैसे ही हंसेंगे तो ये अपना आप एड्रेनल कम हो जाएगा। बात समझ? कोर्टिसोल्स क्या होता है? इससे भी हमारी बॉडी में परेशानी होती है, पर जैसे ही हंसने लगेंगे दोस्तों के साथ तो ये कोर्टिसोल भी कम हो जाता है। बात समझ में आ गई? मतलब कि इससे अगर दोस्तों के साथ हंसेंगे हम तो हमारा कोर्टिसोल कम होगा, इससे एंजाइटी जो हमारी कम हो जाएगी, हमारा मूड काफ़ी बेटर हो जाएगा और बॉडी काफ़ी लाइट फील होगी हमें। ठीक है, शॉर्टकट पे देखेंगे तो कोर्टिसोल कम होता है ना, तो हमारा दिमाग को तो शांत हो जाता है और बॉडी काफ़ी लाइट फील होती है हमें। बात समझ में आ गई सर? तीनों समझ में आ गया, ऑक्सीटोसिन समझ में आ गया, एड्रेनल समझ में आ गया और कोर्टिसोल भी समझ में आ गया। ब्रेन में किस तरह से केमिस्ट्री होती है, मतलब कि ब्रेन में कौन कौन सी केमिकल रिएक्शन होती है जब हम अपने दोस्तों के साथ हंसते हैं, तब क्या होता है? ठीक है ना? जब हम दोस्तों के साथ हंसेंगे ना, फैमिली के साथ में, अपन जिसे प्यार करते हैं उनके साथ जब हंसेंगे ना, तब क्या होता है? हम नेचुरली हाई हो जाते हैं। हाई मतलब एक हमें नशा सा होता है। पहले तो हमें देखते हैं कि नशा का मतलब क्या होता है। नशे को इंग्लिश में हाई भी बोलते हैं। अपने कहते हैं बहुत हाई है यार ये पर्सन। नहीं पता था तो आज पता लग गया, हाई को नशा बोलते हैं। नशे का मतलब क्या होता है? जैसे कि एक चीज़ होती है, ओपियम होता है ना। ओपियम होता है, ओपियम का मतलब होता है भांग। अपन वो कहते हैं ना भाई कि कोई भांग खा लेता है तो उसको भी टेंशन सब खत्म हो जाती है। भांग खाने से क्या होगा कि हमारे बॉडी में से कोई दर्द खत्म हो जाता है। कितना भी मारोगे से तो उसको दर्द फील नहीं होगा। मतलब कि ये भांग एक तरह से पेन किलर की तरह काम करेगा। भांग खाते ही पहले उसको सारी टेंशन खत्म हो जाती है। होता है जो भांग खाते हैं उनसे पूछोगे, कोई शराब पीता है उससे पूछिए आप, उसको सारी टेंशन खत्म हो जाती है। टेंशन कम हो गई, प्लस क्या होगा, बॉडी बिल्कुल रिलैक्स होती है, अच्छी नींद आती है उसको। मतलब कि बॉडी क्या होती है, रिलैक्स हो जाती है, रिलैक्सेशन काफ़ी बढ़ जाता है। मतलब कि हमें दर्द नहीं होगा जब भी भांग खाएंगे या अल्कोहल पियेंगे, तब हमें टेंशन कम हो जाएगी, रिलैक्स हो जाएगा। ये तीनों ही चीज़ें को फील करने के लिए कोई इंसान नशेड़ी या भंगेड़ी बन जाता है, वो भांग खाने लग जाता है, नशा करने लग जाता है। क्यों? अगर कोई दर्द होगा तो कम हो जाएगा, टेंशन कम हो जाएगी, बॉडी रिलैक्स हो जाएगी, अच्छी नींद आती है। इसको कहते हैं नशा। नशा समझ में आ गया आज के समय पे? बिल्कुल समझ में आ गया था। तो अगर हम दोस्तों के साथ हंसते है ना, तो हम नेचुरली हाई हो जाते हैं। मतलब हमें नेचुरली प्राकृतिक नशा मिलता है। और उस नशे से क्या होगा, सही बात है, हमें पेन किलर की तरह फील होगा ये। मतलब कि फ्रेंड के साथ अगर हंसेंगे या कॉमेडी करेंगे हम, या कोई कॉमेडी मूवी देखेंगे, तब एक अलग तरह का हार्मोन रिलीज होता है, उसको बोलते हैं एंडोजेनस ओपियड। एंडोजेनस ओपियड ये एक तरह का हार्मोन होता है जो हमारी बॉडी में रिलीज होता है। ओपियड ओपीएम की तरह लग रहा है ना, ओपीएम में भांग होती है जो कि नशे की तरह काम करती है, तो ये ओपियड भी एक तरह का नशा ही होता है, पर ये नेचुरल नशा होता है, हमारी बॉडी खुद रिलीज करती है। और जैसे ही हम दोस्तों के साथ हंसेंगे और ये एंडोजेनस ओपियड रिलीज होगा, तो ये हमारा नेचुरली पेन किलर की तरह काम करेगा। हमारा जो पेन है वो कम हो जाएगा। कभी कभी होता है ना कि जैसे कि हमारा फ्रेंड को बहुत लग गई है और हॉस्पिटल में था, और हम उसके साथ जाते हैं, हम उसको देखने जाते हैं, थोड़ा हंसते करते हैं, तो उसका दर्द अचानक से कम हो जाता है ना। ऐसा होता है ना, वो दर्द ही भूल जाता है। वो दर्द कैसे भूल रहा है? क्योंकि उसकी बॉडी में एंडोजेनस ओपिएट रिलीज हो रहा है, इसलिए अपना दर्द भूल जाता है। वो नेचुरली पेन किलर की तरह काम करता है। उस पेशेंट का मूड लिफ्ट हो जाएगा। सही बात है, अगर किसी की लग गई है और अगर हम दोस्तों के साथ मिलने जा रहे हैं हॉस्पिटल, तो उसकी बॉडी में क्या होगा, एंडोजेनस ओपिएट रिलीज होगा, तो उसका मूड भी काफ़ी बेटर हो जाएगा और काफ़ी रिलैक्स फील करेगा, उसे नींद आ जाएगी। ठीक है सर, बात समझ में आई? इसलिए फ्रेंड के साथ अगर कोई कॉमेडी मूवी देखता है तो उसे ज़्यादा मज़ा आता है, अगर कंपेरिजन में वो खुद अगर अकेला देखता है रूम के अंदर। बात सच है। ब्रेन प्रॉपरली रिवॉर्ड देता है कि यार इन लोगों के साथ टाइम स्पेंड करो, ये सेफ़ है और ये एक हैप्पी ग्रुप है। हमारा बॉडी, हमारा जो ब्रेन है वो हमें इस तरह से केमिकल वगैरह रिलीज़ करके हमें ये सिग्नल देता है कि हमें यहाँ कंफर्ट फील हो रहा है।
बात समझ में आ गया? क्या आ गया? ऑक्सीटोसिन समझ में आ गया, ये बढ़ेगा तब बॉडी को मज़ा आएगा। एड्रेनल बढ़ेगा तब बॉडी को स्ट्रेस फील होगा। जैसे हम दोस्तों के साथ हंसेंगे तो अपने आप ही कम हो जाएगा। बात समझ में आ गई? कोर्टिसोल में क्या होता है, ये स्लो स्ट्रेस रहता है और धीरे धीरे परेशान होता है इंसान, तो ये बढ़ने लगेगा तो हमारी बॉडी काफ़ी परेशान हो जाएगी। जैसे ही दोस्तों से हंसेंगे तो अपना काम हो जाएगा, ठीक है। या फिर अगर आपके लग गई है, आप हॉस्पिटल में एडमिट हो और आपसे दोस्त मिलने आएंगे तो आपका मूड अच्छा हो जाता है। क्यों होता है? क्योंकि एंडोजेनस ओपिएट रिलीज हो जाता है। ये होते ही पहले एक अचानक से एक ये नेचुरली नशा हमारे शरीर में डेवलप होता है, जिससे वो एज ए पेन किलर काम करेगा और हमारा मूड अच्छा कर देगा, हमें बॉडी को रिलैक्स कर देगा। सर बात सारी की सारी समझ में आ गई कि क्यों ऐसा कहा जाता है कि लाफ्टर इज़ द बेस्ट थेरेपी। ठीक है, ये चारों चीज़ें होती है तब हमें समझ में आता है। ठीक है, इस बात समझ में आ गई। मतलब अगर फ्रेंड हो और वहाँ पे कोई कॉमेडी मूवी चल रही होगी, अगर हम आपस में कोई हंसी मजाक करेंगे तो ब्रेन नेचुरली हाई हो जाएगा, मतलब ब्रेन एक प्राकृतिक नशे में ही डूब जाता है। ठीक है, क्या जो हंसी मजाक के सिर्फ एक ह्यूमन स्पीसीज में ही है या कोई और भी स्पीसीज में होता है? होता है। चिंपैंजी भी हंसते करते हैं, ठीक है ना। जैसे कि चिंपैंजी क्या करते हैं, आपस में टिकलिंग करते हैं, इनका भी प्ले टाइम होता है, मतलब ये भी आपस में खेलते वगैरह हैं। और ये भी एक लाफ लाइक, मतलब जैसे हम हंसते हैं ना वैसे ये भी उस तरह से ये भी आवाज़ निकालते हैं, ये भी हंसने की आवाज़ निकालते हैं। सही बात है, हमने डिस्कवरी चैनल पे देखा ही कभी ना कभी, चिंपैंजी वगैरह भी हंसते रहते हैं। और ये कम से कम रोज़ाना 2 घंटे सोशल ग्रूमिंग करते हैं। मतलब कि आपने देखा होगा ना, मंदिरों को बैठ करके वो एक दूसरे के वो जुएँ वगैरह निकालते हैं, इसको सोशल ग्रूमिंग कहते हैं, ठीक है ना। और ये हर दिन 2 घंटे तक करते हैं। इससे क्या होता है, इनका नेटवर्क अच्छा बनता है, ये एक दूसरे को अच्छे से पहचानते हैं। अगर मैं इनका सोशल स्ट्रक्चर देखूं तो करीबन ये एक चिंपैंजी 80 से लेकर 100 जनों को पहचानता है। मतलब कि 80 से 100 चिंपैंजी को एक चिंपैंजी पहचान, जैसे अपन करीबन 1500 लोगों का फेस याद कर सकते हैं, वैसे ही एक चिंपैंजी करीबन 80 से लेकर 100 चिंपैंजी को पहचान सकता है कि ये कौन कौन थे। लेकिन इनके जो क्लोज एलाइज होते हैं ना, मतलब जिनको ये बहुत अच्छा पसंद करता है, जो उनके फ्रेंड्स हो, फैमिलीज हो, ये करीबन 20 से कम ही होते हैं। बात समझ में आ गई सर यहाँ पे? मतलब कि इनकी जो सोशल बॉन्डिंग है, देखो ये 100 जनों को जानते थे, लेकिन इनके फ्रेंड्स, पक्के फ्रेंड्स कितने बनेंगे? 20 ही बन पाएंगे, जो कि इनके फ्रेंड्स हो या फैमिलीज हो। मतलब कि सोशल बॉन्डिंग होती है ना, उसकी भी एक लिमिट होती है। ये सोशल बॉन्डिंग क्यों मना रहा है? ये तो सिर्फ एक्वेंटेंस, मतलब पहचानता है। पहचानने से हमें वो बॉडी में रिलीज नहीं होगी कुछ भी चीज़ें, कोई भी हार्मोन रिलीज नहीं होगा। रिलीज कब होगा? जब हमारा फ्रेंड फैमिलीज वगैरह हो, मतलब कि जब सोशल बॉन्डिंग अच्छी हो। लेकिन सोशल बॉन्डिंग एक लिमिट होती है, सही बात है। 100 जने को जान रहे हैं लेकिन 20 जनों को ही हम अपनी फैमिली बोलते हैं, इसकी एक लिमिट होती है सोशल बॉन्डिंग बनाने की। मतलब ज़्यादा लोगों से हम डी बॉन्डिंग बनाना पॉसिबल नहीं है, सही बात है। भाई आपके कितने बेस्ट फ्रेंड होंगे? भाई 5 से लेकर 10 तक मैक्सिमम से मैक्सिमम होंगे, मैक्सिमम, इससे ज़्यादा होंगे नहीं। मतलब हमारी भी जो सोशल बॉन्डिंग है उसकी भी एक लिमिट है। उसके बाद हम एक अच्छी बॉन्डिंग नहीं बना पा रहे हैं। हम सोशल नेटवर्किंग देखते हैं, पहले हमें चिंपैंजी का देखा, अब हम ह्यूमंस का देखते हैं। हमारे फ़ोन में कितने कॉन्टैक्ट्स हैं? 300 से लेकर 600 तक हर जने के पर्सन की सोशल कॉन्टैक्ट, मतलब कि उनके कॉन्टैक्ट्स में नंबर सेव होते हैं। लेकिन हम रिकॉग्नाइज़ कितना कर सकते हैं? 1500 फेसेस तक कर सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। लेकिन रियल बॉन्डिंग का एक टाइम लिमिटेड होता है, सही बात है। भाई आप क्या 500 ही दोस्तों से रोज़ाना मिलोगे तो कितनी देर तक मिल पाओगे? हर जने से खींच के 5 मिनट में नहीं मिल पाओगे। मतलब कि टाइम लिमिटेड है हमारे पास में। और अगर रियल बॉन्डिंग बनानी है तो ये हर पर्सन के साथ हम नहीं बना पाएंगे। कुछ खास ही होंगे जिनके साथ हम ज़्यादा टाइम स्पेंड करेंगे, तो उनके साथ में बॉन्डिंग अच्छी होगी और उसके बाद हम हंसेंगे वगैरह तो हमारे हार्मोन्स वगैरह रिलीज होंगे, हमारी बॉडी काफ़ी रिलैक्स हो जाएगी। बात समझ में आ गई सर? और डनबर्ग की एक थ्योरी आई थी, डनबर्ग एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या थ्योरी दी थी कि ह्यूमन का जो ग्रुप साइज है ना वो बड़ा हो गया है और हमारा जो लाफ्टर है, मतलब कि हमारे जो फ्रेंड सर्कल है काफ़ी बड़ा हो रहा है। और सही बात है, हम किसी न किसी, जैसे कि आप जॉब में जाओगे तो 100 जनों को और जानोगे वगैरह, हमारा ग्रुप कंटिन्यूसली बढ़ता जाता है। आप स्कूल में होंगे तो वहाँ आप काफ़ी फ्रेंड्स से मिलोगे तो आपका आपका ग्रुप बढ़ता जा रहा है। लेकिन वो हंसी है, वो लाफ्टर है जो कि उस ग्रुप को बांध के रखेगा। अगर आप एक दूसरे के बीच में हंसते करते हो ना तो हाँ, वो मतलब एक ग्रुप, एक वहाँ पे एक बॉन्डिंग बन जाएगी अच्छी खासी। अदरवाइज आप हंसे को करोगे नहीं और नॉर्मल से हाय हेलो करोगे ना तो हाँ, वो एक सोशल ग्रुप एक तरह से इनएक्टिव हो जाएगा, ये बता रहा है। मतलब कि हंसोगे तो सबके साथ आप इमोशनली कनेक्ट कर पाओगे, बिल्कुल सही बात है। मतलब कि लाफ्टर से कोई भी ग्रुप होता है वो ग्लूड हो जाता है, मतलब कि चिपक जाता है ग्रुप। अदरवाइज अगर वहाँ पे हंसी नहीं होगी ना किसी ग्रुप में और बोरिंग होगा तो हाँ, लास्ट में ग्रुप टूट जाएगा, आप कितने भी अच्छे फ्रेंड्स वगैरह हो। ठीक है, मैं समझ में आया, टर्नर की थ्योरी समझ में आई ना, कि ह्यूमंस का जो ग्रुप है वो काफ़ी बढ़ रहा है, लेकिन वो हंसी है जो कि उस ग्रुप को बांध के रखेगा। अगर वो आप एक दूसरे के साथ में हंस नहीं रहे हो, सिर्फ बातें बातें हो रही है या फिर बोर कर रहे हो, तो वो ग्रुप लास्ट में टूट जाता है। ठीक है, बात समझ में है? मतलब कि हंसोगे तो ये ग्रुप आपका चिपका रहेगा, तो बस टूट जाएगा। आज के टाइम पे आज के टाइम पे साथ मिलकर के हंसना क्यों ज़रूरी है? ठीक है,
हम ऑनलाइन फ़नी वीडियोस देख रहे हैं, सही बात है, तो हमें इंस्टेंट प्लेजर मिलता है, हमें अचानक से खुशी मिलती है, लेकिन बॉन्डिंग कुछ नहीं हो रही ना। आप रूम में अकेले बैठ बैठ के स्क्रॉलिंग कर रहे हैं, रील्स देख रहे हैं, शॉर्ट्स देख रहे हैं, तो आई एम सॉरी, इंस्टेंट प्लेजर तो मिल रहा है लेकिन बॉन्डिंग वहाँ पे कुछ भी नहीं हो पा रही है। आप किस दोस्त से मिल पा रहे हो, किससे नहीं मिल पा रहे हो। मतलब कि अकेले हंसने से कोई भी हार्मोन रिलीज नहीं होता है, चाहे वो ऑक्सीटोसिन हो या फिर वो एंडोजेनस ओपिएड हो, कुछ भी रिलीज वगैरह नहीं होता है, ठीक है। लेकिन जैसे आप साथ में हंसते हो तो हाँ, अगर आप तेज तेज हंसोगे, लंबा हंसोगे, तो उससे क्या होता है, जो हमारा ब्रेन है ना वो रिदम में काम करता है, मतलब कि ब्रेन कंट्रोल वे में काम करता है। सेकेंड, हमारी जो इमोशनल वॉल है वो काफ़ी मेल्ट हो जाती है। मतलब कि देखो, अगर आप है ना कहीं बैठे हुए किसी रूम में बैठे हो, तो आप दूसरे से बात नहीं करोगे अचानक से। क्यों? क्योंकि आपको एक झिझक है यार कि नहीं यार, मैं बात करूँ नहीं करूँ बात। लेकिन अगर वो भी आपके साथ हंसने लगेगा ना, किसी भी बात पे अगर वो हंसने लगेगा ना, तो आपका एक जो एक झिझक है ना, वो झिझक हट जाएगी, आप उसे नॉर्मली बात करने लग जाओगे। क्यों? क्योंकि आप अचानक साथ में हंसने लग रहे हो, किसी भी कोई अचानक से कोई मोमेंट हो गया और आप दोनों हंसने लग गए, एक दूसरे को नहीं जानते हैं लेकिन आप अचानक से हंसने लग गए ना, तो हाँ, आप बातें करने लग जाओगे। आपकी जो इमोशनल वॉल थी ना वो मेल्ट हो जाएगी, मतलब कि वो खत्म हो जाएगी वहाँ पे, ठीक है। रिलेशनशिप होगा वो काफ़ी डीपर होता है अगर आप साथ में हंसते हो तो, बिल्कुल सही बात है। कंक्लूजन क्या है, अकेले हंसने से हमें एंटरटेनमेंट तो मिलता है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन साथ में हंसने से हम इमोशनली हील होते हैं, बिल्कुल सही बात है। और हम फिजिकली भी हील होते हैं। क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी अच्छे से रिकवर करती है और हमारी जो बॉन्डिंग है वो काफ़ी टाइट हो जाती है, काफ़ी डीप हो जाती है। बेस्ट इमोशनल मेडिसिन क्या है? वो है अपने लोगों के साथ हंसकर मिलना या फिर मिलना जुलना। थैंक यू।